दोस्तों इन दोनों बंदे की अगले ही दिन शादी होती है, लेकिन इन्हें देखकर सब लड़की टकला टकला इन दोनों को बोलने लगती है। तभी ये दोनों बंदे शादी से भाग आ जाते हैं और सलून के दुकान पर जाते हैं। बोलता है मेरे टकले में ऐसी बिग लगाओ कि कोई भी लड़की देखकर तुरंत शादी कर ले। तभी सलून वाला बोलता है ठीक है भाई, हम आपको हीरो बना देंगे। क्या दोस्तों, क्या सलून वाला इन दोनों बंदे को हीरो बना देगा या नहीं, उसे देखने से पहले क्या तुम अपने पापा से प्यार करते हो तो वीडियो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट आई लव यू पापा लिखना। तो दोस्तों लास्ट यह लड़के हीरो बन जाते हैं।